एक दिन दादी माँ बर्फ से सुंदर सा घर बनाती हैं और उसमें बैठकर चूल्हे पर रोटियां बनाने लगती हैं। तभी एक बड़ा तोता पानी की बोतल लेकर आता है, लेकिन दादी के पास भी पानी नहीं होता। दोनों पानी की तलाश में निकलते हैं और एक पुराना एरोप्लेन पाते हैं। वहां से दादी एक कुदाल लेकर खुदाई करती हैं और पानी का नल खोज लेती हैं। सारे तोते पानी पीते हैं और बिस्कुट खाते हैं। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और दिल वाला कमेंट जरूर करें।